हेलो एवरीवन, आज की जो रेसिपी है वो बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। आज हम बनाएंगे कोल्ड एंड कफ़ के लिए कैंडीज़, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। आप घर में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ और बहुत ही कम समय पे बना सकते हैं और इसे 1 मंथ के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाते कैसे है। सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पे अदरक, और अदरक को हमें इस तरह से ग्रेट कर लेना है क्योंकि हमें इसका जूस निकालना है। तो इस तरह से एक ग्रेटर लेके आप इसे ग्रेट कर ले। अदरक आपको इतना ही ग्रेट करना है कि 2 टेबलस्पून इसका जूस निकले, और 2 टेबलस्पून जूस ही हमें इसका चाहिए। तो अब हम एक दूसरा बाउल ले लेंगे और इस बाउल में एक स्ट्रेनर रख के इसे स्ट्रेन कर लेंगे ताकि इसका सारा जूस अच्छे से निकल जाए। अदरक जो है वो कोल्ड और कफ़ में बहुत यूज़फुल होता है, बहुत फ़ायदा करता है। इसका जो जूस है वो डायरेक्टली ऐसे नहीं पिया जा सकता, इसलिए इस तरह की कैंडीज़ हम बना के तैयार कर रहे हैं। तो टोटल 2 टेबलस्पून हमें जूस चाहिए यहाँ पे अदरक का, और इसके बाद में हम गैस पे एक पैन रख लेंगे। अब 1 कप मेजर करके हम यहाँ पे शुगर ले लेंगे। शुगर की जगह आप जैगरी का भी यूज़ कर सकते हैं, यानी गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इस शुगर को हमें अच्छी तरह से मेल्ट कर लेना है। गैस का फ्लेम लो और मीडियम ही रखेंगे। देखिए शुगर मेल्ट होने लगी है। यहाँ पे आप गैस का फ्लेम अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा। शुगर को यहाँ पे कम्प्लीटली इस तरह स्पैचुला से आप चलाते रहे ताकि ये नीचे बिल्कुल भी लगे नहीं और इसमें ज़रा भी लम्स नहीं रही, पूरी तरह से अच्छे से मेल्ट हो जाए। ये देखिए यहाँ पे अच्छी तरह से शुगर मेल्ट हो गई है। इसके बाद में गैस का फ्लेम मैंने अभी ऑफ़ कर दिया है, और अब हम इसमें ये जिंजर जूस यानी जो अदरक का जूस निकाला था उसे डाल देंगे। 2 टेबलस्पून मैंने यहाँ पे जिंजर का जूस ले लिया है। अदरक का जूस डालने के बाद कंटिन्यूसली इसे इस तरह से मिक्स कर लें अच्छी तरह से। इसके बाद में हम 2 टेबलस्पून शहद डालेंगे इसमें। यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम ऑफ रखा है, बिल्कुल भी ऑन नहीं करना है गैस का फ्लेम। और जो शहद है और अदरक का जूस गैस का फ्लेम ऑफ रख के ही हमें इसमें मिक्स कर लेना है, क्योंकि ये जो मेल्टेड शुगर है वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा गर्म है। इसके बाद में एक अच्छे से टेस्ट के लिए हम यहाँ पे 1 टीस्पून इलायची पाउडर लेंगे और इलायची पाउडर को भी इसी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ये सिरप ठंडा होने से पहले हमें एक और प्रोसेस करना है। एक प्लेट ले लेंगे और उसे ऑयल से इस तरह से ग्रीस कर लेना है हमें। जिस भी बर्तन में आप इस कैंडीज़ को बनाना चाहेंगे उस बर्तन को पहले इस तरह से ऑयल से ग्रीस कर लेना ज़रूरी है, ताकि जो आप कैंडीज़ बनाएं वो आसानी से फटाफट से निकल जाए। तो ये देखिए इस तरह से छोटा छोटा हमें क्वांटिटी में ये लिक्विड लेना है कैंडी का, और इस तरह से हम प्लेट में निकाल लेंगे। इस प्रोसेस को हमें फटाफट से करना है, ठंडा होने से पहले, नहीं तो ये देख रहे हैं आप ये 1 तार 2 तार जो आ रहा है वो इसीलिए आ रहा है क्योंकि ये जो कैंडी का लिक्विड है ये ठंडा होने लगा है। इसीलिए आपको ये प्रोसेस बहुत ही फटाफट से करना है और इसके गर्म रहते ही करना है। तो ये देखिए सारी कैंडीज़ हमने बना के तैयार कर ली है। अब हम इसे आधे घंटे के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। आधा घंटा भी ज़्यादा हो गया, ये बस 10 से 15 मिनट में ही ड्राई हो जाएगा और हम इसके कैंडी को निकाल लेंगे। हाफ़ एन आवर के बाद चेक कर लेंगे। देखिए कम्प्लीटली सारी कैंडीज़ ड्राई हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। ये बहुत ही इजीली निकल भी जाती है और कोल्ड एंड कफ़ की कैंडीज़ जो है वो बनकर बिल्कुल तैयार है, और ये जितना रिलीफ़ देती है उतनी टेस्टी भी होती है। आपको इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और आप इसे 1 मंथ तक प्लास्टिक में कवर करके स्टोर करके रख सकते हैं। ये बहुत ही यूज़फुल है, और अगर आपको पसंद आई ये रेसिपी तो आप ज़रूर ट्राई करें, और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो।